टोक्यो के शिनजुकू में एक बहुत छोटी सी रेमन की दुकान थी। भीड़ से भरा शहर, लेकिन उस दुकान में आने वाला एक लड़का हमेशा अकेला लगता था, हिरोशी। वह रोज आता, एक ही कुर्सी पर बैठता और खिड़की के बाहर गिरती रोशनी को देखता रहता, जैसे किसी का इंतजार हो, पर खुद भी न जानता हो किसका। उसी दुकान में काम करती थी आइको। उसकी हंसी बहुत हल्की थी और आंखों में हमेशा थकान। माँ की बीमारी, अधूरी पढ़ाई और जिंदगी से समझौता, सब कुछ उसने चुपचाप ओढ़ रखा था। उनके बीच कभी प्यार की बात नहीं हुई, बस खामोशी थी, और वही खामोशी हर दिन थोड़ी थोड़ी गहरी होती गई। हिरोशी पैसे रखते समय कभी आंखों में नहीं देखता था। आइको रेमन देते समय मुस्कुराती नहीं थी, लेकिन दोनों जानते थे आज अगर ये कुर्सी खाली हुई तो दिल बहुत भारी हो जाएगा। एक रात तेज बारिश हो रही थी, दुकान बंद हुई। हिरोशी ने बिना कुछ कहे अपना छाता आइको के हाथ में रख दिया। आइको ने पहली बार उसकी तरफ देखा और कहा, तुम भीग जाओगे। हिरोशी ने बस इतना कहा, कोई बात नहीं। उस रात आइको बहुत रोई, क्योंकि पहली बार किसी ने उसकी चिंता की थी। अगले दिन आइको नहीं आई, फिर दूसरा दिन, फिर तीसरा। दुकान बंद थी। हिरोशी रोज सामने खड़ा रहता, जैसे उसके आने से दरवाजा खुल जाएगा। फिर उसे पता चला आइको की माँ मर चुकी थी, और माँ के जाने के बाद आइको कहीं चली गई थी बिना अलविदा कहे। हिरोशी की जिंदगी फिर से वही हो गई, काम, घर, अकेलापन। लेकिन अब रेमन का स्वाद भी कड़वा लगने लगा था। साल के आखिरी दिन वह मीजी मंदिर गया, बस यूं ही, दिल बहुत भारी था। वहीं सफेद किमोनो में सिर झुकाए आइको खड़ी थी, कमजोर, टूटी हुई, पर वही आइको। आंखें मिली, दुनिया रुक गई। आइको ने कांपती आवाज में कहा, माँ के जाने के बाद मुझे लगा मैं किसी से जुड़ने की हकदार नहीं हूँ। हिरोशी कुछ नहीं बोला, बस उसकी आंखों से आंसू बह निकले। कुछ महीनों बाद हिरोशी को जर्मनी में नौकरी मिल गई। जाने का दिन आ गया। एयरपोर्ट पर आइको ने कोई वादा नहीं मांगा, बस एक छोटा सा कागज उसकी जेब में रख दिया। अगर तुम लौटे नहीं तो मैं समझ लूंगी कि मेरा प्यार कम था, और अगर लौट आए तो जिंदगी भर कुछ नहीं मांगूंगी। हिरोशी चला गया। 3 साल, हर त्योहार बिना रंग के। हर शाम उसी दुकान में आइको दरवाजे की तरफ देखती रही, और फिर एक दिन वही कुर्सी खिसकने की आवाज आई। हिरोशी खड़ा था, थका हुआ पर मुस्कुराता हुआ। आइको रो पड़ी, क्योंकि कुछ प्यार किस्मत से नहीं, सब्र से मिलते हैं।